when I stop recording, I start. No, cancel कीजिए. ये recording start हो गई यहाँ से. Yeah. यहीं पे आप जहाँ पे start recording वहीं पे stop recording. नहीं तो ये recording start है ना? जी. Okay, ठीक. Thank you, ठीक. Okay, so going to start the class. Now I have done in full screen. अभी दिखाई दे रहा सबको full screen? Yes, ma'am. Yes, ma'am. And is movable also? Ma'am, अभी only the first slide is visible. एक मिनट. Second slide? Yes, ma'am, visible. हाँ, move कर रही है ना? Okay. Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Okay. Okay. Thank you, everyone. So today I will talk about chromatography. Some of the techniques you are having in your syllabus. Among these, जो आपके syllabus में हैं, these are the gel filtration chromatography, TLC, thin layer chromatography stands for thin layer chromatography, high performance thin layer chromatography, gas chromatography. And then HPLC, ये सारे आपके हैं. Today I will try to cover the three chromatographic techniques, that is gel filtration chromatography, then TLC and HPTLC. Let's see, अगर सारा हो जाता है तो will try my best to complete these three techniques today, and rest to GC and HPLC will take tomorrow. Now let us first talk what is chromatography, and I know you all know very well ki what is chromatography, and this is the technique in which various components in a mixture get separated during their passage through the porous media due to differences in their migration rates. And why these differences in their migration rate is there, we will talk about that also. So this is chromatography, is just simply can say is a technique to separate the various component present in a solution. Suppose you are having a solution of protein, different proteins. So separation of all this protein can be done by using chromatographic technique. Now the components to be separated are distributed between the two different phases. What are these two different phases? That is, one phase is the stationary phase and the other one is a mobile phase. That moves, stationary phase will remain stable and the mobile phase will move in a definite direction. And there are different types of chromatographic technique. कौन कौन से हैं? Some of them, these are you are having in your syllabus, not all. तो जो बहुत सारे हैं, not I have listed some of them here, जिसमें आपका है column chromatography, paper chromatography, everyone knowing is the simplest one. सब लोग स्कूल में करते हैं ये technique, आप लोगों ने भी किया होगा. Then thin layer chromatography, gel filtration chromatography, gas liquid chromatography, ion exchange. So कई सारे हैं, as I said that some of the techniques of the chromatography I have listed here. Now what is gel filtration chromatography? So because you are having five chromatographic techniques which I told initially, so I will concentrate or talk about that only related to your syllabus. That is why let us start with the gel filtration chromatography, and this is also known as what, gel exclusion chromatography. What is this? Isko usually use karte hain for the separation of the proteins, proteins and miss separation of biomolecules like carbohydrate, ye sab jo is tarah ke molecules hote hain usko separate karne ke liye use karte hain gel filtration chromatography or gel exclusion chromatography. Why it is called gel exclusion chromatography, we'll talk later on.
तो जेल, व्हाट इज दिस जेल फिल्ट्रेशन क्रोमेटोग्राफी? इन दिस क्रोमेटोग्राफी टेक्निक द सेपरेशन इज अचीव्ड यूजिंग ए पोरस मैट्रिक्स टू विच द मॉलिक्यूल्स फॉर स्टेरिक रीजंस हैव डिफरेंट डिग्रीज ऑफ एसेसिटी एंड स्मॉलर मॉलिक्यूल्स हैव ग्रेटर एसेस एंड लार्जर मॉलिक्यूल्स आर एक्सक्लूडेड फ्रॉम द मैट्रिक्स. सो बिकॉज दिस लार्जर मॉलिक्यूल्स आर एक्सक्लूडेड फ्रॉम द मैट्रिक्स दैट इज वाई दिस इज ऑल्सो कॉल्ड द जेल एक्सक्लूजन क्रोमेटोग्राफी. नाउ दिस इज द जस्ट इन दिस यू आर लुकिंग द प्रिंसिपल ऑफ द दिस फिल्ट्रेशन क्रोमेटोग्राफी. वॉट इज द मैट्रिक्स? What is the smaller molecule? What is the larger molecules? कैसे वो एक्सक्लूड होता है उसके बारे में भी विल टॉक. वेट, कोई इन होना चाहता है? लेट मी ओके. तो क्या है, what is the matrix, ये क्या है, फिर ये सेपरेशन कैसे होता है कि कैसे प्रोटीन सेपरेट हो रहे हैं, क्या है स्मॉलर मॉलिक्यूल, व्हाट इज़ द लार्जर मॉलिक्यूल, व्हाट इज़ द एक्सक्लूजन, ऑल दिस क्वेश्चंस इज गेटिंग क्लियर और विल यू विल गेट आंसर ऑफ ऑल दिस क्वेश्चन इन द कमिंग स्लाइड्स. द मैट्रिक्स इज यूजुअली मेड in this gel exclusion chromatography or gel filtration chromatography by using the dextran, then dextran polyacrylamide, polyacrylamide means there are several gels that can be used for the filling the column, agarose etc. that can be used for the this column filling or making the gel. So, the media which is used in this technique are usually porous, polymeric, organic compounds with molecular sieving properties. So, all जो मैंने अभी यहाँ नाम लिया है, अगर आप सब में देखें तो सब में कि जब आप इसको water में dissolve करते हो तो इसमें sieving capacity होती है. तो these are the cross-linked polymer which swells considerably in water forming a gel of a three-dimensional network of pores. The size of pore is determined by the degree of cross-linking of polymeric chains and different solutes in a mixture get separated on the basis of their molecular size and shape during their passes through the column packed with the swollen gel particles. So, अब क्या है, अब आप इस पिक्चर में देखिए. सी, दिस इज अ यूनिट, आई हैव नॉट शोन कम्प्लीटली कॉलम, कि कॉलम में जो मैंने मैट्रिक्स की बात करी थी, जब आप उसको बीट बनाते हो या वाटर में सोक करते हो तो वो एक एक पार्टिकल इस तरह से बन जाता है, और उसमें क्योंकि पॉलीमर्स है तो जो स्वेल होके जो क्रॉस लिंकिंग होती है उसमें इस तरह से पोर क्रिएट होते हैं. अब इसी से क्या है कि पूरा कॉलम को फिल कर देते हैं. आपने इससे पूरा कॉलम फिल कर दिया, ठीक है, यहाँ तो नीचे तक नहीं है, तो थोड़ा यहाँ तक मैं फिल कर दिया. दिस इज द मैट्रिक्स जो मैं आपको पहले वाले स्लाइड में बता रही थी कि जो डिफरेंट की मैट्रिक्स जेल का मैट्रिक्स बनाते हैं वो यही मैट्रिक्स है, ठीक है. उसके बाद अगर आप इधर देखें, दिस इज़ द टेस्ट सैम्पल, इसमें यू कैन सी अ पर्पल राउंडेड पिक्चर विच इज शोइंग द स्मॉल मॉलिक्यूल और ये जो है बड़े मॉलिक्यूल्स. जस्ट इमेजिन कि दिस इज़ अ सॉल्यूशन ऑफ प्रोटीन, जिसमें अब ऐसा नहीं कि वो सारे, तो इसमें क्या है कि एक मिक्सचर होगा और उसमें भी आपको पता है कि मॉलिक्यूलर वेट के अकॉर्डिंग ऊपर नीचे होगा. तो दिस इज जस्ट अ डायग्राम शोइंग अ यूनिट ऑफ द जेल फिल्ट्रेशन की आपको कॉलम, कि आपने जो जो भी जो आपको यहाँ पे मैंने जेल के नाम लिए
कोई भी यूज कर सकते हो। इसके अलावा और भी देयर आर सम अदर्स जेल ऑल्सो। सो उसको आपने क्या किया, वाटर में सोक करके वाटर में आपने ऐसे कॉलम को नेक्स्ट जो है कि ऐसे कॉलम को आपने पैक कर दिया। एंड जब आपने ये इस कॉलम को इस तरह से पैक कर दिया, उसके बाद फिर क्या करते हैं, दिस इज़ द यूनिट। फिर इसमें आपको ऊपर से ये प्रोटीन सॉल्यूशन डालना है। जब आप प्रोटीन सॉल्यूशन डालोगे तो क्या होगा कि ये जो बड़े पोर्स हैं आप देखिए, वो अगर आप इस पोर की साइज़ देखिए तो ये सब इतने बड़े हैं। ये यहाँ पे अगर देखिए ये सब है तो ये इसका साइज इतना बड़ा है कि ये इसके अंदर नहीं एंटर कर पाता, और जो छोटे मॉलिक्यूल्स हैं वो इजीली यहाँ पे और इन सब में एंटर कर जाएंगे। तो जो एंटर नहीं कर पाया इसको कहते हैं कि इस एक्सक्लूडेड फ्रॉम द जेल। ओके, तो इसी वजह से इसको कहते हैं क्या, जेल एक्सक्लूजन क्रोमेटोग्राफी भी, जेल फिल्ट्रेशन और जेल एक्सक्लूजन क्रोमेटोग्राफी। एंड दिस इज एक्चुअली द प्रिंसिपल और द बेसिस ऑफ सेपरेशन ऑफ द प्रोटीन, जिसके बाद हम अभी आगे भी करेंगे। ठीक है, नाउ वर्किंग की बात करें कि इन द वर्किंग of this gel filtration, what happens? The gel filtration chromatography, in the gel filtration chromatography, the one more thing. अब इसमें क्या है, जो ये स्टेशनरी और मोबाइल फेज जो मैंने शुरू में बात करी थी, क्रोमेटोग्राफी की दो फेज में डिवाइडेड होता है, एक है स्टेशनरी अनदर इज द मोबाइल। तो ये जो जेल मैट्रिक्स है ये आपका हो गया स्टेशनरी फेज, और इसमें फिर इसको लोड करते हैं विथ सम सॉल्वेंट। वो सॉल्वेंट क्या होना चाहिए, उस सॉल्वेंट वो द सेपरेशन इज टोटली बेस्ड ऑन दिस मैट्रिक्स, कि कैसा मैट्रिक्स हम सिलेक्ट कर रहे हैं, एज वेल एज ऑन द सॉल्वेंट टाइप ऑफ सॉल्वेंट। देयर आर सेवरल सॉल्वेंट, जैसे मिथेनॉल है, ब्यूटेनॉल है, सब आप जानते हो कि ये सारे सॉल्वेंट यूज़ करते हैं। दिस आर द सॉल्वेंट वेयर द प्रोटीन, मतलब आपको सॉल्वेंट ये लेना है इस तरह का जिसमें कि ये प्रोटीन या जो भी कंपाउंड, जो भी आप सेपरेट करना चाहते हैं मॉलिक्यूल, वो उसमें जो है डिसॉल्व हो जाए। ठीक है, तो वैसे सॉल्वेंट लेना है। उसके बाद क्या है, मैट्रिक्स बनाया आपने, कॉलम को सॉल्वेंट से पैक कर दिया, फिर आपने प्रोटीन का जो आपका मिक्सचर है, जो जिसको आपको टेस्ट सैंपल है या जो आपका सैंपल है उसको लोड कर दिया। ठीक है, तो इसमें क्या है कि जो आपका ये एक्सक्लूडेड है, सब डिसॉल्व होगा सॉल्वेंट में। यस, समवन वांट टू आस्क समथिंग, कुछ पूछना है? ओके ओके देन, इफ नो क्वेश्चन देन, कि कोई कुछ बोल रहा था इसलिए मैंने बोला। तो अब क्या है कि आपने इसके ऊपर जब डाल दिया तो सॉल्वेंट के साथ ये प्रोटीन मूव करेगी, तो जो छोटे प्रोटीन है वो मैट्रिक्स में चला जाएगा और अंदर, और बड़े वाले जो है एक्सक्लूड होके पहले इल्यूट होंगे। आगे वो डायग्राम है, वो भी मैं बताऊँगी। तो वर्किंग जो मैंने यहाँ लिखा है वही है कि इन जेल फिल्ट्रेशन क्रोमेटोग्राफी द स्टेशनरी फेज इज कंप्राइज्ड ऑफ पोरस बीड्स पैक्ड इन ए कॉलम, एंड द मोबाइल फेज इज द रनिंग बफर और द अदर सॉल्वेंट। सैम्पल कंपोनेंट्स गेट पार्टीशन बिटवीन द स्टेशनरी एंड मोबाइल फेज बेस्ड ऑन देयर साइज बेस्ड एसेसिबिलिटी टू द पोर्स ऑफ द मैट्रिक्स बीड्स। द स्मॉलर द साइज ऑफ द मॉलिकुलर और पार्टिकल द ग्रेटर एसेस इट हैज टू द पोर्स ऑफ द मैट्रिक्स। जो अभी आपको मैंने बताया, मैट्रिक्स दिखाया भी कि जितना छोटा मॉलिकुल होगा उतनी जल्दी जो है वो मैट्रिक्स के अंदर एसेस एंटर कर जाएगा, और बड़ा है तो वो बाद में एंटर करेगा। तो इस एंड दिस इज एक्चुअली द बेसिस ऑफ सेपरेशन ऑफ द प्रोटीन्स और द मॉलिक्यूल्स और द बायो मॉलिक्यूल्स यूजिंग द जेल फिल्ट्रेशन क्रोमेटोग्राफी। तो क्या है कि द स्मॉलर द साइज ऑफ द मॉलिक्यूल और पार्टिकल द ग्रेटर एसेस इट हैज विद द
core of the matrix, and the slower it moves through the column. Very large particles which are completely excluded from the pores elude first from the column एट द void volume, जिसको कहते हैं, ये याद रखिएगा कि क्योंकि वो है void volume को नहीं cover कर रहा है, that is why उसको आप इसका जो excluded protein है V0 आप उसका zero होगा. अभी आएगा ये mathematical expression भी, आप उसको भी आराम से समझोगे. Then analytes of intermediate size somewhat permeate into the pores and elute next. तो सबसे बड़े कौन सा, सबसे पहले कौन सा इल्यूट होगा, जो सबसे बड़ा साइज है प्रोटीन मॉलिक्यूल्स का, जो भी बायो मॉलिक्यूल आप यूज़ कर रहे हो, तो सबसे पहले वो सेपरेट होगा. फिर उसके बाद मीन्स सेपरेशन जो है यहाँ पे क्या है, मॉलिक्यूलर साइज के अकॉर्डिंग जो है वो सेपरेशन होता है. तो सबसे पहले सबसे बड़ा है मॉलिक्यूल विल गेट सेपरेटेड, देन नेक्स्ट, देन द स्मॉलेस्ट molecules will get eluted in last. So in the, here you can is written the very small molecules with high access to the pores elute last, just before one column volume of buffer has passed through the column, called total accessible volume, that is VT. Now अब इसमें देखिए जो मैं बात कर रही थी, ये आपका पैक्ड है, ठीक है. यहाँ देखिए आपने प्रोटीन की, दिस इज जस्ट अ पिक्टोरियल डायग्राम कि आप देख रहे हो अलग अलग साइज के प्रोटीन. ये दिस द वन विच इज इन पिंक और रेड इज द लार्जर साइज ऑफ प्रोटीन, एंड द ग्रीन वन इज द स्मॉलर, एंड ग्रीन वन स्मॉलर है, सो इट विल बी accessible to this beads, it will enter in these beads, and the larger, because these are the size of such proteins are larger than the pore of this matrix, so it will not enter in the matrix pore. और ये जो है इसके पोर के यहाँ पे जो जगह है ये सब, उससे जो है ये बाहर आ जाएगा, एंड दैट इज़ वाई द फर्स्ट, सबसे पहले जो इल्यूट होगा वो बड़े साइज के होंगे, फिर उसके बाद जो है कि छोटे साइज के, इस तरह से जितने भी आपको है इस तरह से, ज़रूरी नहीं कि दो ही साइज का, जस्ट इन दिस डायग्राम टू साइज ऑफ प्रोटीन इज टेकन. एंड वन मोर थिंग आई वुड एड हियर दैट ये डायग्राम इज नॉट मेड बाई मी, इज टेकन फ्रॉम द इंटरनेट सोर्स. सो अब क्या है कि तो जितने भी होंगे तो अकॉर्डिंगली, कि अगर मान लीजिए इससे छोटा भी कोई होगा तो वो ये इल्यूट हो जाएगा, उसके बाद इससे छोटे वाले इस तरह से इल्यूट होते रहेंगे, और कितना क्वांटिटी है उसके अकॉर्डिंग, कितना वॉल्यूम है, दिस ग्राफ इज मेड अकॉर्डिंगली. नाउ द इन द previous diagram, the component A, that is red, requires solvent of volume VE to elute at its maximum concentration. Given that component A is completely excluded from the stationary phase, जो stationary phase आपका ये है बीट से, इसमें component A आपका नहीं आ रहा है, is excluded from this phase and is, सो वी ई का हो जाएगा उसके लिए, ए मॉलिक्यूल ए के लिए वी, दिस वन विल बी इज डिनोटेड बाय वी जीरो. कंपोनेंट बी, दैट इज विच इज इन ग्रीन, हैज नियर कंप्लीट एसेस टू द पोर्स ऑफ द मैट्रिक्स, देयरफॉर इट्स फ्लो थ्रू द कॉलम इज रिटार्डेड, इट इल्यूड्स जस्ट बिफोर वन कॉलम वॉल्यूम वर्थ of the solvent can pass through the column, then and is almost equal to the VT. VT अभी क्या है वो भी बताएंगे, and its elution volume क्या हो जाएगा, जो VE होगा वो इसका elution volume होगा for the molecule B. The location of the peaks, their heights and widths convey a great deal of information about the sample components as well as the column,
एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज दैट कि यू कैन सी पीक लोकेशंस टू डिटरमाइन द मॉलिकुलर वेट्स ऑफ द सैम्पल कंपोनेंट्स. मॉलिकुलर वेट कैसे फाइंड आउट करते हैं वो भी आपको बताएंगे कि स्टैंडर्ड यूज करके थ्रू दिस टेक्निक इज पॉसिबल टू फाइंड आउट द मॉलिकुलर वेट. नाउ हाउ टू एस्टिमेट द मॉलिकुलर वेट, उसके लिए है कि आपको कुछ एक चीज़ें फाइंड आउट करनी है. वो कैसे फाइंड आउट करेंगे, सबसे पहले जो है कि द आपको के डी फाइंड आउट करना है विच इज़ कॉल्ड इक्विलिब्रियम डिस्ट्रीब्यूशन कोफिशियंट. तो द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एन एनालाइट बिटवीन द स्टेशनरी एंड मोबाइल फेसेस डिपेंड्स ऑन इट्स साइज. ऑलरेडी यू सॉ कि क्यों साइज पर डिपेंड करता है, वॉट इज़ द प्रिंसिपल बिहाइंड दिस, एंड इट इज़ डिस्क्राइब्ड बाई अ पैरामीटर कॉल्ड इट्स के डी, जिसको कि इक्विलिब्रियम डिस्ट्रीब्यूशन कोफिशियंट भी कहते हैं. के डी इज़ द रेशियो ऑफ द कंसनट्रेशन ऑफ द कंपोनेंट इन द स्टेशनरी फेस एंड द मोबाइल फेसेस. फॉर कंपोनेंट ए के डी इज इक्वल टू जीरो. क्यों जीरो है वो आपको बता दिया, क्योंकि वो स्टेशनरी फेज में एंटर ही नहीं कर रहा, सिंस इट कैन नॉट एसेस द पोर्स ऑफ द स्टेशनरी मैट्रिक्स. एंड फॉर कंपोनेंट बी के डी क्या हो जाएगा, वी जीरो अपॉन वी आई, वेयर वी आई इज द टोटल सॉल्वेंट एसेसिबल वॉल्यूम ऑफ द पोर्स इन द बीड्स. टोटल सॉल्यूम एसेसिबल वॉल्यूम, अब इस डायग्राम में आप देखिए सब चीज़ है. वी सी क्या है, टोटल वॉल्यूम, टोटल वॉल्यूम आपका ये है टोटल वॉल्यूम, ठीक है, ये जो आपको डॉटेड लाइन में दिखाया है, ठीक है. दिस इज देन वी सी इज द सॉरी वी ये वी सी क्या है, ये जो वी सी है ये क्या है, दिस इज द वी टी. वी टी क्या है कि जो इसमें एसेसिबल है, प्लस वी एस. एंड तो वी टी वी सी इज इक्वल टू वी टी प्लस वी एस. एंड वॉट इज वी टी, वी टी इज इक्वल टू वी आई जो पोर के अंदर से जा रहा है, प्लस वी जीरो जो जो पोर के बाहर से जो आपका निकल आया, कि जो पोर को नहीं एसेस कर रहा है वो, माने दोनों कंबाइंड जितना है वो आपका वी टी हो गया. वी सी ये पूरा कंप्लीट, ठीक है. तो यहाँ भी आप देख सकते हो कि जो पहले इल्यूट हुआ दैट इज दिस इज शोइंग द वी जीरो, ठीक है. इसमें इससे भी आपका क्लियर हो जाएगा जो कि वी ई फॉर द ए के लिए इतना हो गया, वी ई फॉर द बी कितना हो गया, ये इतना हो गया यहाँ से. नाउ अब मैथमेटिकल एक्सप्रेशन में जो मॉलिकुलर वेट फाइंड आउट करना है उसके बारे में बात करते हैं कि दिस इज़ द वी के डी क्या है, मतलब जो आपका इक्विलिब्रियम डिस्ट्रीब्यूशन कोफिशियंट है दैट इज इक्वल टू वी जीरो अपॉन वी आई. नेक्स्ट फॉर फाइंडिंग द इक्विलिब्रियम डिस्ट्रीब्यूशन कोफिशियंट के डी इज इक्वल टू क्या है, वी ई माइनस वी जीरो डिवाइडेड बाई वी टी माइनस वी जीरो. क्योंकि वी टी इज ऑलमोस्ट यू सी इज इक्वल टू वी सी, तो कई जगह इसकी जगह आप देखोगे कि वी सी भी लिखा होता है, ठीक है. तो क्या है, इट इज़ डिफिकल्ट टू डिटरमाइन द कंसनट्रेशन ऑफ एन एनालाइट इन द स्टेशनरी फेस एंड मोबाइल फेस, देयर फोर दिस कैन बी एक्सप्रेस्ड के डी इन टर्म्स ऑफ द इजिली मेजरेबल पैरामीटर्स लाइक वी ई एंड वी जीरो. And we also know that the flow of component B through the column is retarded. क्यों retard हो जाएगा, क्योंकि वो matrix के through आ रहा है. Component अगर आप देखिए कि component A पहले आ गया क्योंकि वो direct pass हो रहा है, component B क्योंकि ये matrix में आ रहा है तो ये बाद में आ रहा है, तो इसका जो flow, अगर आप flow rate देखें तो इसके comparison में इसका flow rate जो है that is less. So जो आपका वी नो दैट द फ्लो ऑफ द कंपोनेंट बी थ्रू द कॉलम इज रिटार्डेड एंड इट इल्यूड्स एट वॉल्यूम वी ई. द वॉल्यूम इज एक्स्ट्रा स्टेशनरी फेस वॉल्यूम दैट बी इज एबल टू असेस बाई वर्च्यू ऑफ इट्स स्मॉल साइज.
दिस एक्स्ट्रा वॉल्यूम इज अ कंपोनेंट ऑफ द इंटरनल पोर वॉल्यूम दैट इज वी आई एंड द पार्टीशन कोफिशियंट ऑफ वी बी एंड दिस कैन बी एक्सप्रेस्ड कैसे के डी दैट इज द दिस एक्सप्रेशन यू कैन सी नाउ अब जो है कि के ए वी की बिकॉज ऑलरेडी आई टोल्ड दैट वी टी इज द टोटल सॉल्वेंट एसेसेबल वॉल्यूम अ पैरामीटर दैट इज डिफिकल्ट टू मेजर दैट इज वाई इन मोस्ट ऑफ places this can be substituted vt is substituted by vc which is measurable so the kav ka formula kya ho gaya ve minus v0 vc upon v0 aur isi ko use karte hain for the finding the molecular weight find out karne ke liye kya hai ki iske liye aapko jab aap sample run karte hain aapko standard bhi run karna padega standard matlab jis jo aapko pata hai ki ye protein hai aapne usko run kiya theek hai to there is a linear relationship between the kav of the molecules and the log of their molecular weights over the considerable size range and this can be exploited for determining the molecular weight of the unknown sample. इस पिक्चर में आप ये देख सकते हो कैसे कि ये आपका जिस ब्लैक में जो है दिस इज द नोन सैम्पल भी आपने रन किया तो नोन सैम्पल का भी आपने के डी फाइंड आउट किया सारे जितने भी कंसनट्रेशन आप जो कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग जो है आपने ये ग्राफ प्लॉट कर लिया नोन सैम्पल अब आप अननोन रन करिए अननोन रन करने के बाद आपको जो ये वैल्यू के डी का मिलेगा कि उसके अकॉर्डिंग उसका क्या मॉलिकुलर वेट होगा वो कि सपोज जैसे ये यहाँ दिखाया है कि ये नोन है ये अननोन है अब आपको ये इसका पता चल गया कि अननोन ये यहाँ पे आ रहा है इसके अकॉर्डिंग इसका मॉलिकुलर वेट क्या होगा वो ये यहाँ पे इतना होगा कि टू पॉइंट जितना भी है कि यहाँ तक ये मॉलिकुलर वेट हो गया so not only this gel filtration chromatography can be used for separation as well as ki if you are having standard known sample uske sath aap iska molecular weight bhi find out kar sakte ho ki ye kya hai aur kahan hai theek so this was about the gel filtration chromatography next come to the thin layer chromatography iske baad fir hum baat karenge HPTLC ki ये थोड़ा मैं फास्ट जाऊंगी बिकॉज आप सब लोग ये किए होंगे दिस इज़ ऑलमोस्ट सिमिलर टू द कि जैसे आप पेपर क्रोमेटोग्राफी रन करते हो वैसे ही ये भी होता है थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी ओनली इज दैट इन द पेपर क्रोमेटोग्राफी द स्टेशनरी फेज वहाँ आपका जो है वो पेपर से आप बनाते हो वहाँ पे जो दो दैट इज़ द सेपरेशन इन लिक्विड तो एक लिक्विड जो है आपका जो पेपर बनता है उसके फिल्म में पूरा लिक्विड हो जाता है दूसरा जो है मूव करता है वो है कि वो पेपर क्रोमेटोग्राफी इज बेस्ड ऑन द पार्टीशन टेक्निक और पार्टीशन क्रोमेटोग्राफी मेथड उसको कहते हैं एंड दिस थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी इज द कॉल्ड एज एडजॉर्प्शन क्रोमेटोग्राफी मेथड ठीक है वहाँ पे लिक्विड पार्टीशन है कि जो मॉलिक्यूल पेपर में जो है वो दो फेज में एक पेपर में जो लिक्विड है उसमें डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है और दूसरा जो जो रन करता है उसमें जो मूव करता है उसमें है डिस्ट्रीब्यूट होता है ऑल्दो द प्रिंसिपल इज सेम अगर आप देखें थिन लेयर और उसमें बट यहाँ पे क्या है कि आपका जो स्टेशनरी फेज है दैट इज़ बेस्ड ऑन द एडजॉर्प्शन क्रोमेटोग्राफी कि मॉलिक्यूल उसमें एडजॉर्ब होते हैं उसमें डिजॉर्ब नहीं रहते हैं ठीक है सो थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी इज द सिंपल एंड फास्ट इजीएस्ट एंड द लीस्ट एक्सपेंसिव टेक्निक ये इसके एप्लीकेशन हो गए कि इसीलिए इसको ज़्यादा यूज कर सकते हैं इजीली ऑफ ऑल क्रोमेटोग्राफिक टेक्निक्स विच आर यूज इन क्वान्टिटेटिव एंड क्वालिटेटिव एनालिसिस ऑफ सेपरेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स and to test the purity of the compound TLC is a form of liquid chromatography that consists of two phases kon kon se phase hai ek mobile phase jo ki solvent hota hai stationary phase is which is made up of generally glass
plate coated with silica gel. And 40LC analysis is usually done under room temperature. Rest other condition should be constant, like temperature. जो TLC tank होता है वो totally pack होना चाहिए और उसको run करने से पहले उसको कि पूरा कि atmospheric pressure पे होना चाहिए, उसमें air और ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए. Same चीज़ उसके साथ भी होता है, HP TLC के साथ भी. Now let us talk about the stationary phase. Stationary phase is usually in most of the studies जो हम लोग lab में sample separate करते हैं उसमें 250 micrometer thick होता है, जो कि and in other preparative separations 2 to 5 mm होता है. अगर आपको analyze करना है sample को एकदम कि mixture में एक एक molecule को एक एक चीज़ें अलग करना, तो उसको का जो आपका जो प्लेट बनाओगे द थिकनेस ऑफ द प्लेट विल बी शुड बी लेस. अगर आपको ऐसे ही रन करना है प्रिपरेटिव, देन यू कैन टेक अप टू 2 to 5 mm. एंड मोस्ट वाइडली यूज्ड एडसॉर्बेंट इन द TLC इज द सिलिका जेल जी. इन एडिशन टू दिस, सिलिका जेल के अलावा क्या करते हैं कि कुछ एक बाइंडर्स ऐड कर देते हैं सिलिका जेल जी में, जिससे क्या होता है कि ये बाइंडर्स जो है ग्लास प्लेट पे सिलिका जेल को अच्छे से बाइंड रखते हैं. तो अ बाइंडिंग एजेंट सच एज कैल्शियम सल्फेट और जिप्सम मे बी इनकॉर्पोरेटेड इनटू द क्रोमेटोग्राफिक मीडिया टू फैसिलिटेट फॉर्मली एडिशन ऑफ एडसॉर्बेंट टू द प्लेट. एडसॉर्बेंट आपका यहाँ पे क्या है, दैट इज द सिलिका जेल. नाउ द प्रिंसिपल ऑफ दिस थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी टेक्निक इज दैट द थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी इज अ मेथड ऑफ सेपरेशन और आइडेंटिफिकेशन ऑफ ए मिक्सचर ऑफ कंपोनेंट्स बाई यूजिंग फाइनली डिवाइडेड एडसॉर्बेंट सॉलिड ऑब्लिक लिक्विड ओवर द ग्लास प्लेट एंड द लिक्विड एज ए मोबाइल फेज. सो हियर जो दो फेज है, वॉट आर दीज टू फेजेस. वन फेज इज द ग्लास जो स्टेशनरी फेज विच इज मेड अप ऑफ द ग्लास प्लेट कोटेड विद द सिलिका जेल, एंड द मोबाइल फेज इज द सॉल्वेंट. अभी नेक्स्ट स्लाइड में आप देखोगे क्या है. द डिस्टिंक्शन डिपेंड्स ऑन द रिलेटिव एफिनिटी बिटवीन द स्टेशनरी एंड मोबाइल फेसेस ऑफ द कंपाउंड्स. द कंपाउंड्स मूव ओवर द सर्फेस ऑफ द स्टेशनरी फेस अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ मोबाइल फेस. द कंपाउंड्स विद ग्रेटर एफिनिटी फॉर द स्टेशनरी फेस ट्रेवल स्लोली ड्यूरिंग दिस मूवमेंट वाइल द अदर्स ट्रेवल फास्टर. मतलब क्या कि जो भी आपका जो सैम्पल मिक्सचर है, उस मिक्सचर में द मिक्सचर विल ऑलवेज हैव मोर देन वन कंपाउंड, एंड आउट ऑफ ऑल दिस कंपाउंड विच इज हैविंग मोर एफिनिटी फॉर द स्टेशनरी फेज विल इल्यूट लेटर इन कंपैरिजन टू विच इज हैविंग लेस एफिनिटी विद द स्टेशनरी फेज. So the isolation of the compound in the mixture is thus accomplished. The individual components are visualized as a spot at a different stage of the travel of the plate once separation happens. In this system, आपको क्या क्या चाहिए? TLC system, components consist of the TLC plates, preferably ready-made. One thing I forgot to tell you, you can make this plate in the lab or ready plates जो है TLC के आते हैं with definite thickness. Thickness कितना रखना है? 250 micrometer जो आपको बताया for the analysis, for analytical studies. So such plates अवेलेबल होते हैं मार्केट में. और प्लेट बनाने की जो मशीन आता है उससे आप प्लेट रेज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर रिक्वायर्ड थिकनेस. सो बेटर इज टू यूज़ द रेडीमेड
plates for the stationary phase. These are stable and chemically inert plates, wherein a thin layer of the stationary phase is applied on its whole surface layer. The stationary phase on the plates is of uniform thickness and is in the fine particle size. Remember, the thickness and the distribution means ऐसा होना चाहिए प्लेट की, ऐसा नहीं कि कहीं थिकनेस ज़्यादा है कहीं कम, ये थिकनेस एकदम इक्वल होना चाहिए. देन अनदर रिक्वायरमेंट इज द टी एल सी चैम्बर. दिस इज यूज फॉर डेवलपमेंट ऑफ द टी एल सी प्लेट. द चैम्बर मेंटेन्स अ स्टेबल एनवायरमेंट इनसाइड फॉर द प्रॉपर डेवलपमेंट ऑफ स्पॉट्स. It also prevents the evaporation of solvents and keeps the process dust free. Next requirement component of the TLC is the mobile phase. This comprises a solvent or solvent mixture. The mobile phase used should be particulate free and of highest purity of the proper development of the TLC spots. The solvents recommended for are chemically inert with the sample, that is means जो कि आपका stationary phase जिससे आप बना रहे हो वो solvent में dissolve नहीं होना चाहिए. जैसे आपको बताया silica gel आप use करिए, तो ये जो है कि ज़्यादातर solvent में जो है dissolve नहीं होता है. तो ये यहाँ पर precaution आपको लेना है कि सॉल्वेंट ऐसा होना चाहिए कि आपका स्टेशनरी फेज उसे डैमेज ना हो. देन नेक्स्ट रिक्वायरमेंट इज अ फिल्टर पेपर. इसका मेन पर्पस क्या है? दिस इज मॉइस्टेंट, कि अगर कोई मॉइस्चर है ये सब है, जस्ट टू एब्जॉर्ब दैट प्रायर टू यूजिंग द टेस्ट और अप्लाइंग द टेस्ट सैम्पल. सो दिस इज मॉइस्टेंट इन द मोबाइल फेज to be placed inside the chamber. This helps in helps develop a uniform rise in a mobile phase over the length of the stationary phase. So you can see here a diagram ki jo aapka ye tank ho gaya chamber, then TLC plate coated with the gel. Yahan pe aapne dot laga diya. Development ke baad is tarah se aapka jo hai ye jo hai ban gaya. To ab ye iska kya hai और कि स्पॉट लगाते हैं कि स्पॉट क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी है कि इक्वल, ऐसा नहीं कि एक कि आप कई स्पॉट लगा रहे हैं, ठीक है, या अलग अलग स्पॉट हैं. सपोज़ आप एक में स्टैंडर्ड ले रहे हो, दूसरा कुछ और है, तो अगर ऐसा नहीं कि स्टैंडर्ड का स्पॉट ज़्यादा बड़ा हो गया दूसरे का छोटा हो गया, तो ये ऐसा नहीं करना. सब कोशिश ये करते हैं कि बराबर से स्पॉट लगाते हैं. फिर ये दिस इज़ द मोबाइल फेस, दिस इज़ द स्टेशनरी फेस. जब आपका ये रन हो गया, अभी आगे दूसरा भी डायग्राम है शायद, उसको आप देखोगे, तो क्या क्या है कि द प्रोसेस इंक्लूड्स द फॉलोइंग स्टेप्स. फर्स्ट स्टेप इज़ द एड्सॉर्प्शन ऑफ सब्सटेंसेस ऑन द स्टेशनरी फेज. सेकंड स्टेप इज़ द सेपरेशन ऑफ एड्सॉर्ब्ड सब्सटेंसेस बाय द मोबाइल फेज. थर्ड स्टेप इज़ द सेपरेटेड सब्सटेंसेस आर रिकवर्ड बाय द मोबाइल फेज through elution. And fourth step is the qualitative and quantitative analysis of the eluted substances. Qualitative मतलब क्या क्या जो अलग अलग आप यहाँ डॉट देख रहे हैं. क्वान्टिटेटिव कैसे क्वान्टिफाई आप कर सकते हैं, ये जो डॉट है इसको यहाँ से निकाल के यहाँ से क्या फिर क्या करते हैं कि इसको किसी सॉल्वेंट या कहीं ऐसे डिजॉल्व मतलब इसको इल्यूट कर लिया, उसके बाद उसका जो कलर है उस बेस पे आप इसको क्वांटिफाई भी कर सकते हो कि कितना है, कौन सा सैंपल कितना है. सो द सेम प्रोसेस इन डिटेल की जो स्टेप्स दिखाए हैं. द प्रोसेस स्टार्ट्स बाय मेकिंग अ थिन मार्क ऑन द टीएलसी प्लेट्स बॉटम विथ अ पेंसिल. इट हेल्प्स इन द एप्लीकेशन ऑफ सैंपल स्पॉट्स. जो आपको यहाँ पे दिखाया कि जो ये है कि ये है कि आपने पहले मार्क कर लिया, फिर आप इसको स्पॉट डालना है. स्पॉट डालने के बाद आपको इसको ड्राई करना है. जब पूरा ड्राई हो गया इनर्ट करना है, फिर उसके बाद आपको इसको रन करना है. तो
these spots, after making the spots are kept at precaution should be taken that spots, the proper distance should be maintained between the spots. Otherwise, क्या होगा कि अगर डिस्टेंस नहीं है तो रन होने में कई बार क्या होते हैं कि अगर कोई कंपाउंड ज़्यादा है कम है तो स्पॉट्स जो है आपस में ओवरलैप कर जाते हैं. द सैम्पल इज देन अप्लाइड टू दीज स्पॉट्स मेड ऑन द लाइन. देन द TLC चैम्बर इज फिल्ड विद द मोबाइल फेस अप टू अ फ्यू सेंटीमीटर्स ऑफ इट्स बॉटम. एंड आफ्टर पोरिंग द मोबाइल फेस द मॉस्टेन फिल्टर पेपर इज प्लेस्ड अलॉन्ग विद द इनसाइड ऑफ द चैम्बर वॉल एंड दिस हेल्प्स टू अवॉइड द एज इफेक्ट बाई मेंटेनिंग इक्वल ह्यूमिडिटी. फाइनली द प्रिपेयर्ड स्टेशनरी फेस प्लेट इज पुट इनसाइड द चैम्बर. एट दिस पॉइंट द सैम्पल स्पॉट्स आर केप्ट ऑन द मोबाइल फेस साइड. The chamber is then closed after placing the plate on it. Once enough time has passed for the process, the plate is taken out and allowed to dry. And in last detection should be done and the sample spots get analyzed through a suitable method. For sample such as using the light, then KMnO4 stain, iodine stain, ninhydrine stain for the amino acids and etc. So there are different ways of analyzing. So ab is diagram mein you can see the same thing ki aapne ye kiya after 5 minutes aap dekh rahe ho is tarah se run ho raha hai. Chamber should be air packed. क्योंकि अगर एयर आता रहेगा तो एक चीज़ तो क्या है कि आपने जो सॉल्वेंट लिया है वो लटाइल होते हैं ज़्यादातर, वो इवापोरेट होता रहेगा. उसके साथ साथ आपका जो पेपर में भी जो सॉल्वेंट रन हो रहा है वो भी इवापोरेट होता रहेगा. तो उससे क्या है कि ये जल्दी जल्दी सेपरेशन फिर नहीं होगा. दैट इज़ वाई इट इज़ प्रिकॉशन शुड बी टेकन दैट द चैम्बर शुड बी एयर टाइट. देन हियर यू कैन सी कि यहाँ पे जो है कि स्पॉट डाला और ये पे सेपरेट हो गए. एंड आफ्टर दिस क्या करना है आपको, RF वैल्यू कैलकुलेट करना है. यू ऑल नो व्हाट इज़ द RF वैल्यू. दिस इज़ द डिस्टेंस ट्रेवल बाय द अननोन डिवाइडेड बाय डिस्टेंस मूव्ड बाय अ स्टैंडर्ड कंपाउंड. वो आपने ये कर लिया कि RF वैल्यू फाइंड आउट कर लिया. अननोन आपका यहाँ है, जो सैम्पल ले रहे हो वो आपका अननोन हो गया, ठीक है. और जो आपका टोटल मूव किया है सॉल्वेंट जो आपको पता है वो आपका सॉल्वेंट हो गया. तो जब आप ये करते हो तो इसको पूरा मार्क कर लेते हैं. फिर ये जो है कि आप RF वैल्यू फाइंड आउट करिए. वेट मैं ये यहाँ लाइट चली गई है, मैं इसको अपने मोबाइल के हॉट स्पॉट से कनेक्ट कर दूँ क्योंकि इंटरनेट भी चला जाएगा फिर. एम आई ऑडिबल टू यू ऑल? ओके, सॉरी फॉर द इंटरप्शन. यहाँ पे करंट जो है चला गया था इसलिए बीच में डिस्कनेक्ट हो गया था. नाउ आई एम बैक अगेन. एम आई ऑडिबल? सुनाई दे रहा है? यस मैम. ओके, स्लाइड शेयर हो रही है? नहीं नहीं
ओके, मुझे फिर से शेयर करना पड़ेगा. वेट वेट वेट, हाँ स्लाइड आ गई. यस मैम. ओके ठीक है. अब मैं अपने यहाँ का लाइट कनेक्शन इलेक्ट्रिसिटी आज सुबह से ही प्रॉब्लम है. तो हम लोग यहाँ तक बात किए थे आरएफ वैल्यू तक कि डिस्टेंस ट्रेवल बाय द अननोन सैंपल एंड डिवाइडेड बाय द सॉल्वेंट. वो आपको आरएफ वैल्यू से आपको जो है कि कैलकुलेट करके फिर कैसे, फिर आपको कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि आपका कौन सा कंपाउंड है. इसके साथ रन करते हैं स्टैंडर्ड कंपाउंड कि सपोज आप कार्बोहाइड्रेट सॉल्यूशन रन कर रहे हो, आपने सुक्रोज रन कर दिया उसके साथ, ग्लूकोज रन कर दिया, तो जो आरएफ वैल्यू जब कैलकुलेट करोगे तो आप सुक्रोज और इन सब का भी कैलकुलेट करोगे तो उसके साथ क्या होगा कि आरएफ वैल्यू मैच करके फिर ये फाइंड आउट करते हैं कि क्या कौन सा कंपाउंड या क्या है जो कि मिक्सचर में सुक्रोज है, ग्लूकोज है, कौन सा कार्बोहाइड्रेट है, ये फाइंड आउट करते हैं. ठीक है. सो आरएफ वैल्यू द बिहेवियर ऑफ अ कंपाउंड ऑन द टीएलसी इज यूजुअली डिस्क्राइब इन टर्म्स ऑफ इट्स रिलेटिव मोबिलिटी और आरएफ वैल्यू. RF or retention factor is a unique value for each component under the same conditions. The RF for a compound is constant from one experiment to the next only if the chromatographic conditions below are constant. जो अभी मैं आपको बात कर रही थी कार्बोहाइड्रेट सॉल्यूशन और इस सब में, तो सब चीज़ें आपको कांस्टेंट रखना होगा कि जैसे सॉल्वेंट सिस्टम है वही उनके लिए भी होगा जो स्टैंडर्ड आप यूज़ कर रहे हैं एंड जो आप अननोन यूज़ कर रहे हो. एडसॉर्बेंट वही उनके लिए भी होगा. थिकनेस तो उसके आधार पे जो आपका आरएफ वैल्यू स्टैंडर्ड आया और जो अननोन सैंपल का आया फिर मैच करके फिर प्रेडिक्ट करते हैं कि दिस वन इज़ दिस कि अननोन सैंपल में और वो अगर आपके किसी स्टैंडर्ड से मैच कर रहा है तो इसका मतलब वो कंपाउंड है. क्योंकि जैसे आप कि जैसे लिपिड सेपरेट कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, है ना, कि एक तो आप पहले सबसे पहले आप कलर डेवलप करो. जैसे मान लीजिए आप अमीनो एसिड ही सेपरेट कर रहे हो, प्रोटीन्स में कि क्या क्या अमीनो एसिड है या अमीनो एसिड सेपरेट कर रहे हो, मिक्सचर है आपके पास, तो आपने उसको निनहाइड्रिन से स्ट्रेन कर लिया. उसके बाद फिर आप उस कलर स्टैंडर्ड भी सारे अमीनो एसिड रन कर दीजिए, जितने भी 20 अमीनो एसिड हैं, और आपका सैंपल में भी जो है वो रन कर दिया. उससे आपको पता चल गया जब आप स्टैंडर्ड सेम कंडीशन के साथ आप स्टैंडर्ड भी कर रहे हो और दूसरा अपना भी कर रहे हो, सैंपल वाला भी कर रहे हो, सैंपल वाला उसका आरएफ वैल्यू और जो आपका स्टैंडर्ड है उससे मैच करके कि इस एक पर्टिकुलर अमीनो एसिड का आरएफ वैल्यू इतना आ रहा है आपकी एक्सपेरिमेंटल कंडीशन में, और अगर आपके सैंपल में कोई इससे मैच कर रहा है तो इसका मतलब ये वाला अमीनो एसिड है. ठीक है. तो इस तरह से आप जो है कि क्वालिटी, आपको मैंने शुरू में बताया था कि दिस कैन बी यूज्ड फॉर द क्वालिटी क्वालिटेटिव एज वेल एज क्वांटिटेटिव एनालिसिस. तो आपको क्वालिटी पता चल गई बाय मैचिंग विद द स्टैंडर्ड, जिसके लिए आपको ये सारे जो कंडीशन आप सैंपल के साथ रख रहे हो वो सारे इट इज़ नेसेसरी टू कीप द कंडीशन कॉन्स्टेंट विद द सैम्पल्स ऑल्सो. और क्वांटिफाई करने के लिए आपको क्या करना है, जो स्पॉट्स आए हैं जो आपको यहाँ बताया, उस स्पॉट को इल्यूट करते हैं जिसमें आपको पता है कि ये अमीनो एसिड, सपोज जैसे मैं अभी अमीनो एसिड का ही एग्जांपल ले रही थी, आपको पता है कि ये इसमें डिजॉल्व है होता है, वो डिजॉल्व करके उस पर्टिकुलर सॉल्वेंट या जिसमें भी कंपाउंड में, जहाँ भी अगर वाटर में तो वाटर में, अगर कलर्ड कंपाउंड है आप उसका ओडी ले लीजिए, उससे आप और फिर स्टैंडर्ड से मैच करके ओडी से आप फाइंड आउट कर सकते हो कि ये इतना क्वांटिटीज की है. तो ये सारे टेक्निक से कि टीएलसी से आप क्वांटिफाई भी कर सकते हो और दोनों कर सकते हो. सो इन अ सॉलिड फेज द एड्सॉर्बेंट इज कोटेड
ऑन ए सॉलिड सपोर्ट सच एज अ शीट ऑफ ग्लास एल्युमिनियम प्लेट. ये जो अभी मैं आपको बता रही थी कि ग्लास भी यूज़ कर सकते हो, एल्युमिनियम भी कर सकते हो, ये सारा. सॉरी बीच में कोई मिस हुआ क्या? नहीं, ठीक है. इस पे आ जाओ. वो सारी चीज़ें तो मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ. सेपरेशन ऑफ मिक्सचर ऑन अ फ्लैट सरफेस बाय द मूवमेंट ऑफ द सॉल्वेंट ड्यू टू डिफरेंसेस इन द सॉल्युबिलिटी. हाँ, ये जो है कि जो ये मूवमेंट जो सेपरेट हो रहा है, ये क्यों है कि जो कंपाउंड जो सॉल्वेंट में ज़्यादा जिस डिजॉल्व होगा और जिसका एड्सॉर्प्शन कम होगा आपके सॉलिड स्टेशनरी फेस के साथ, तो कम तो जो ज़्यादा एड्सॉर्ब होगा वो बाद में नीचे मूव स्पॉट आएगा, और जो जिसकी एफिनिटी कम होगी और सॉल्वेंट के साथ एफिनिटी ज़्यादा होगी वो आपका स्पॉट ऊपर जाएगा. ठीक है, तो दिस इज़ द बेसिस ऑफ द सेपरेशन. एप्लीकेशन ऑफ दिस थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी इस एवरीवेयर, यू नो, जहाँ भी बायो मॉलिक्यूल्स अवेलेबल हैं सब जगह आप इसको यूज़ कर सकते हो, लाइक इन फार्मास्यूटिकल्स एंड ड्रग्स, इन आइडेंटिफाइंग प्यूरिटी टेस्टिंग एंड डिटरमाइनेशन ऑफ एक्टिव सब्सटेंसेस एंड प्रिजर्वेटिव्स इन ड्रग्स एंड इन ड्रग प्रिपरेशंस, देन क्लिनिकल फॉरेंसिक एंड बायोकेमिस्ट्री, जहाँ आप क्या है फॉर डिटर्मिनेशन ऑफ एक्टिव सब्सटेंसेस एंड देयर मेटाबोलाइट्स इन बायोलॉजिकल मैट्रिसेस, डायग्नोसिस ऑफ द मेटाबोलाइक डिसऑर्डर्स लाइक फिनाइल किटोनूरिया, सिस्टीन्यूरिया एंड मैपल सिरप डिजीज इन किड्स, देन कॉस्मेटोलॉजी लाइक डाई रॉ मटीरियल्स एंड एंड प्रोडक्ट्स, प्रिजर्वेटिव्स, सर्फेक्टेंट्स, फैटी एसिड्स, कंस्टिट्यूएंट्स ऑफ द परफ्यूम्स, देन फूड एनालिसिस में तो बहुत ज़्यादा आपको पता ही है कि डिटर्मिनेशन ऑफ पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड्स, ड्रिंकिंग वाटर रेसिड्यूज इन द वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, सैलड्स क्या है, क्या क्या कंपोनेंट है, क्या चीज़ें, क्या ऐसे ही आप इन्हीं सब टेक्निक से एनालाइज करते हो. देन एनवायरमेंटल ग्राउंड वाटर में क्या कंटामिनेशन है, ये सब है. डिटर्मिनेशन ऑफ पॉलिटेंस, बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं. नाउ नेक्स्ट कम टू द HPTLC, दैट इज हाई परफॉर्मेंस थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी, एंड दिस इज अ सोफिस्टिकेटेड ऑटोमेटेड फॉर्म ऑफ द TLC एंड इज ऑल्सो कॉल्ड प्लानर क्रोमेटोग्राफी और इंस्ट्रूमेंटल थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी और मॉडर्न थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी. सो दिस इज जस्ट अ मॉडिफाइड थिंग ऑफ द TLC. जो प्रिंसिपल TLC में है वही प्रिंसिपल यहाँ भी है, वही सारी चीज़ें यहाँ भी हैं. सो दिस इज मोर सोफिस्टिकेटेड फ्रॉम द थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी. It involves the same theoretical principle of the thin layer chromatography. It is also known as planar, जो अभी आपको बताया, और flat bed chromatography, traditional thin layer chromatography and its modern instrumental quantitative analysis version HPTLC are very popular for many reasons, like visual chromatogram होता है इसमें, then simple है, एंड मल्टीपल सैम्पल हैंडलिंग एट ए टाइम, 21 to 22 सैम्पल एक साथ आप हैंडल कर सकते हो. अदर थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी में क्या था कि आप इतने सैम्पल कभी भी सेम प्लेट में लोड करके हैंडल नहीं कर सकते. दिस इज द बेसिक एडवांटेज ऑफ दिस HPTLC इन कंपैरिजन टू द TLC. TLC में आपके सैम्पल नंबर बहुत कम होते हैं, तो आपको बार बार चीज़ें करनी पड़ती हैं. यहाँ विथ अ सेम वो 21 to 22 सैम्पल्स कैन बी हैंडल्ड. देन नेक्स्ट पॉपुलर रीज़न ऑफ दिस इज द लो रनिंग एंड मेंटेनेंस कॉस्ट एंड डिस्पोजेबल लेयर एक्सेट्रा. तो क्या है डिस्पोजेबल लेयर, क्यों कि उससे ज़्यादा इनर्ट है, ये सब अभी उसकी बात भी आप करेंगे.
As I said in this earlier, that the principle is similar to the TLC, that is, the principle of separation is adsorption chromatography, or the principle of the separation जिसको जो TLC में आपको बताया था, जैसे वहाँ भी adsorption chromatography है कि जो उस molecule की affinity adsorption, जो आप plate बना रहे हो उस पर जो adsorption लगाया है उससे ज़्यादा है, वो बाद में मूव करेगा, उसकी मोबिलिटी कम होगी इन कंपेरिजन टू कि जिसकी उसके साथ कम है, ठीक है। तो सेम प्रिंसिपल यहाँ भी HPTLC में भी अप्लाई होता है। देन द मोबाइल फेस सॉल्वेंट फ्लोस थ्रू बिकॉज ऑफ द कैपिलरी एक्शन, वहाँ भी वही होता है कि जो मोबाइल फेस जो रन करता है, जैसे पेपर क्रोमेटोग्राफी इन सब में जो दैट इज़ द कैपिलरी एक्शन, the components move according to their affinities towards the adsorbent. Now इस method में क्या क्या चीज़ें हैं ध्यान रखनी है, जो कि एक तो HPTLC plates and the adsorbent usually silica gel GF254 is the most commonly used adsorbent. Then pre-washing or pre-conditioning क्यों required है, for activation of the plates and saturation of the chamber, we'll talk what is activation, what is the saturation. Then sample or standard preparation requires a common solvent. Then method creation, basically selection of stationary method, जो पहले भी आपने देखा कि method में the method involves the selection of stationary and mobile phase. Similar is the condition here also. Stationary or mobile phase is required. Then application of the sample or standard concentration is very low in comparison to the TLC. A very little quantity, that is 0.1 to 1 mu g per microliter, is enough for running this HPTLC. Whereas TLC में क्या है, आपको कंपाउंड जो सैम्पल है वो थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए होता है. देन क्रोमेटोग्राम डेवलपमेंट यहाँ पे चाहिए, जैसा वहाँ भी आप स्टेन करने का मैंने बताया कि निनहाइड्रिन है, KMnO4 है, इस तरह से. देन सैचुरेशन टाइम 10 to 45 minutes. डिटेक्शन इज यूजुअली डन विद सम डिटेक्टर लाइक UV एक्सेट्रा. देन क्वांटिफिकेशन, ऑल दिस थिंग्स, क्वांटिफिकेशन, डिटेक्शन, डॉक्यूमेंटेशन, ऑल दिस आर ऑटोमेटेड. ये सारे जो जैसे TLC में आप मैनुअली कर रहे हो, यहाँ पे ये सारे ऑटोमेटेड है, सब कंप्यूटराइज्ड हैं. अभी आपको वो भी दिखाएंगे. सो आई विल गो लिटिल फास्ट, क्योंकि टेक्निक और बहुत सारी चीज़ें आपको वहाँ पे मैं बता दी हूँ. मैं जो स्लो करना है वो जो वहाँ से अलग है वो उसके बारे में बताऊँगी. सो सेलेक्शन ऑफ द मोबाइल फेस यहाँ कैसे करना है, दिस इज़ द केमिकल प्रॉपर्टीज बेस्ड ऑन द केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द एनालाइट्स, ऑलरेडी टोल्ड इन द प्रीवियस टेक्निक्स. एनालाइट शुड बी मोबाइल फेस में डिजॉल्व होना चाहिए, एंड एड्सॉर्बेंट लेयर फैक्टर्स शुड बी कंसिडर्ड वाइल सेलेक्शन ऑफ द मोबाइल फेस. वेरियस कंपोनेंट्स ऑफ मोबाइल फेस शुड बी मेजर्ड सेपरेटली एंड देन प्लेस्ड इन मिक्सिंग वेसल. देन द लेस अमाउंट ऑफ मोबाइल फेस इज रिक्वायर्ड देन द TLC. दिस इज अनदर एग्जाम्पल, अनदर एडवांटेज ऑफ दिस HPTLC. दिस प्रिवेंट्स कंटामिनेशन ऑफ द सॉल्वेंट्स एंड ऑल्सो एरर अराइजिंग फ्रॉम वॉल्यूम्स एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन ऑन मिक्सिंग मिक्सिंग, जो आपको बात करी बताई थी स्पॉट बनाते समय कि प्रॉपर डिस्टेंस होना चाहिए, ये सब है. सो दैट ये सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर नहीं होती हैं. मल्टी कॉम्पोनेंट मोबाइल फेस वंस यूज नॉट रिकमेंडेड फॉर फर्दर यूज ड्यू टू डिफरेंट इवापोरेशन एंड एड्सॉर्प्शन बाई लेयर. वॉट इज द प्री कंडीशनिंग ऑफ द चैम्बर, अनयूज
Saturated chamber causes high RF values. Saturated chamber by lining with filter paper for 30 minutes prior to development, a uniform distribution of the solvent, vapors less solvent for the sample to travel lower RF value. For low polarity mobile phase, there is no need of saturation. However, saturation is needed for highly polar mobile phase. Chamber saturation influences the separation of the profile. Now, अब कि ये सारी चीज़ें प्री कंडीशनिंग, एक ये भी ज़रूरी है कि वन मोर थिंग जो मैंने आपको यहाँ पे बात करी थी इन दिस वन, प्री वॉशिंग प्री कंडीशनिंग दैट फॉर दिस HPTLC द प्लेट्स, रेडीमेड प्लेट्स आते हैं, दैट हैज़ टू बी यूज्ड. एंड इस में जो है इस HPTLC में क्या है कि जो आपके रेडीमेड प्लेट हैं इसको आप रीयूज भी कर सकते हो. और क्या है कि अगर आप रीयूज नहीं कर रहे हो देन इट डजेंट रिक्वायर प्री वॉशिंग और प्री कंडीशनिंग, जो आपको अभी नेक्स्ट स्लाइड में जो मैंने अभी पढ़ के बताया, तो तब उसकी ज़रूरत नहीं है. बट इफ़ इस यूज्ड अगेन इज नॉट अ फ्रेश, तब आप उसको प्री वॉशिंग करिए, प्री कंडीशनिंग करिए. क्यों करते हैं कि एक्टिवेशन ऑफ द प्लेट्स एंड सैचुरेशन ऑफ द चैम्बर, कि प्लेट को एक्टिवेट करना ज़रूरी होता है. देन प्री वॉशिंग प्री कंडीशनिंग का एक ये भी बेनिफिट है, अनदर बेनिफिट इज दैट कि वी कैन रीयूज द प्लेट. एंड अगर आप प्लेट रीयूज कर रहे हो तो वहाँ पे कुछ कंटम, क्योंकि पहले से आप उसको यूज़ कर चुके हैं सेपरेशन के लिए, तो उसको रिमूव करना ज़रूरी है. तो उसको रिमूव करने के लिए प्री वॉशिंग इज नेसेसरी, सो दैट जो ये जो आपका प्लेट है वो टोटली इनर्ट हो जाए, इसमें कोई भी इस तरह का कंटामिनेशन ना हो जो कि बाद में आपके सेपरेशन में प्रॉब्लम क्रिएट करें. ऐसे TLC में भी है कि TLC प्लेट को भी वो जो बनाते हैं बहुत देर तक नहीं रखते हैं, ताकि एटमॉस्फेयर से पता चला कुछ आके उसमें एब्जॉर्ब हो गया ये सब, उससे क्या होता है कि फिर इस ये सारी इम्प्यूरिटीज से सेपरेशन में प्रॉब्लम होता है. तो प्री वॉशिंग प्री कंडीशनिंग इज दैट इज वाई इज नेसेसरी व्हेन प्लेट इज नॉट फ्रेश. दूसरी चीज़ क्या है कि जो आप प्लेट बनाते हो उसकी थिकनेस, यहाँ पे जो वहाँ पे सिलिका जेल में जो बताया था वहाँ पे थिक बताया था 250 माइक्रोन तक, यहाँ पे जो है आप बहुत कम साइज़ दैट इज़ द 50-100 माइक्रोमीटर थिक सिलिक प्लेट को यूज़ करते हैं फॉर द सेपरेशन. नाउ कम टू द, अब यहाँ पे आप दिस एज आई टोल्ड दिस इज़ द फुल्ली ऑटोमेटेड, अगेन दिस पिक्चर इज टेकन फ्रॉम द इंटरनेट. तो क्या है कि यहाँ पे एक जैसे आप वहाँ पे यूज़ कर मैनुअली स्पॉट बनाते हैं, इसमें क्या है दिस इज़ जो ये आपको दिख रहा है वाइट, दिस इज़ द प्लेट रेडीमेड प्लेट, दिस इज़ अ सिरिंज होल्डर, इसमें आप सिरिंज में कि दिस इज दिस ऑल आर फुली दिस ऑटोमेटेड, इसमें आप सैम्पल लोड कर दीजिए सिरिंज में, अपने आप फिर इसको जब आप हैंडल करोगे तो अपने आप यहाँ पे इक्वल वॉल्यूम ऑफ स्पॉट बन जाता है. आपने सिरिंज में फिक्स कर दिया वॉल्यूम कि जैसे 0.1 to 0.2 माइक्रॉन बनाना है, सपोज आपने 0.15 माइक्रॉन लिया सिरिंज में और यहाँ पे स्पॉट बना 0.15 माइक्रॉन, फिर से दोबारा लिया 0.15 माइक्रॉन, फिर से यहाँ पे स्पॉट बनाया, फिर से स्पॉट लिया सॉरी सैंपल लिया, फिर से अप्लाई किया, तो इस तरह से सारे स्पॉट्स आपके जो आप अप्लाई कर रहे हो सैंपल का क्वांटिटी कांस्टेंट है. सो दिस मेक्स जैसे TLC वगैरह में कि TLC में भी आप इस तरह के आज की डेट में ऐसे सिस्टम अवेलेबल है, वहाँ भी अब ये चीज़ें आ गई हैं. तो इससे क्या है कि जो आपका जो
जब आप स्टैंडर्ड से मैच करते हो तो उतना ही क्वांटिटी स्टैंडर्ड का जा रहा है, उतना ही आपका सैंपल का भी लोड हो रहा है. तो जो प्रॉब्लम है लोडिंग में कि पता चला कि कोई ज़्यादा लोड है, कोई कम है, तो कलर अलग आ गया, कोई ज़्यादा स्पॉट बड़ा हो गया, तो उससे भी कई बार जो है मेज़रमेंट में थोड़ा बहुत एरर की पॉसिबिलिटी होती है कि RF वैल्यू जब आप कैलकुलेट करोगे तो पॉइंट थोड़ा बहुत इधर होगा, उधर हो जाता है. ये यूज़ करने से जो है इस तरह की प्रॉब्लम्स नहीं होती हैं. नेक्स्ट, हियर यू कैन सी HPTLC. अब जैसे आपने इन दिस स्लाइड यू कैन सी हाउ टू प्रिपेयर और मेक अ प्लेट बना लिया. नेक्स्ट में ये जो प्लेट है, इस प्लेट बनाने के बाद सैंपल को अच्छे तरह से ड्राई कर लेते हैं. मैं आपको TLC के समय बताना भूल गई थी कि सैंपल जो आपने लोड किया उसको अच्छे से ड्राई कर लीजिए. तो ड्राई करने के लिए आपको ड्राई करने के चैम्बर भी आते हैं. फिर ड्राई करने के बाद आपने ये पूरा क्लोज्ड चैम्बर है, तो इस चैम्बर को सबसे पहले क्या कर लेते हैं, सॉल्वेंट डाल के उसको रन कर दे, सॉल्वेंट डाल के छोड़ देते हैं, ताकि ये जो चैम्बर जिसमें आपको HPTLC प्लेट रन करनी है वो फुली सैचुरेटेड हो जाए विद द वेपर ऑफ द सॉल्वेंट. अगर एयर वहाँ होगा, एज आई टोल्ड इन केस ऑफ TLC, दैट विल इंटरफेयर और क्रिएट प्रॉब्लम विद द मूवमेंट ऑफ योर सैम्पल. कि एयर क्या है, सॉल्वेंट जो है इवापोरेट होता जाएगा, उससे क्या है, सॉल्वेंट इवापोरेट होगा तो मूवमेंट सॉल्वेंट का स्लो है, तो जो मॉलिक्यूल सॉल्वेंट में डिजॉल्व है उसका भी मूवमेंट स्लो होगा. तो इसलिए हमेशा ऑलवेज प्रिकॉशन शुड बी टेकन दैट कि चैम्बर मस्ट बी फुल्ली सैचुरेटेड विद द सॉल्वेंट वेपर. तो इस तरह के जो क्लोज आजकल चैम्बर आते हैं उसमें क्या करते हैं कि प्रायर टू रनिंग, जब आप प्लेट बना प्लेट लोड करने से पहले आपने उसमें जो है कि सॉल्वेंट डाल के उसको फुली सैचुरेट कर दिया. अब क्या है, जो वेपर है वो भी सॉल्वेंट है और जो आपका नीचे है वो भी तो पूरी तरह से सॉल्वेंट है. बस कैपिलरी एक्शन से जो प्लेट में मूव करेगा वो पूरा वही वैल्यू आएगी. तो इससे क्या है, जो आपका क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव एनालिसिस आप कर रहे हो दैट विल बिकम मोर एक्यूरेट. अब जो प्लेट बनाया है आप देख, यस मैम, TLC में जो वाटमैन पेपर पे जब हम करते हैं तो वो जो सब्सटेंस होता है जो रन करता है पेपर पे मैम, उसकी जब ड्रायर से उसको ड्राई कर लेते हैं तो कलर आ जाता है, तो मैम उसकी पोजीशन फाइंड करने में प्रॉब्लम होती है कि परफेक्ट पोजीशन कौन सा मार्क करें, तो वो कैसे होता है? वो आपको आप मैं ये पेपर की बात कर रही हैं, वाटमैन क्रोमेटोग्राफी, वो पेपर क्रोमेटोग्राफी पे आता है. सेम चीज़ आपका TLC के साथ भी होता है वहाँ भी. तो अगर आप कर रहे हो कि आपने पूरा उसका जो स्पॉट आया एक मार्क कर दिया, उसकी बाउंड्री मार्क कर दी, उस बाउंड्री का माने जो उस स्पॉट का जो सेंटर है, सेंटर पॉइंट से लेते हैं. इफ़ यू आर टेकिंग सेंटर पॉइंट, तो हर में क्या है कि आपको सेंटर पॉइंट के साथ ही चलना है. कि पहले क्या है, जो स्पॉट आया आपने उसको पेंसिल से मार्क कर दिया, फिर जो स्पॉट का जो सेंटर पॉइंट है उस सेंटर पॉइंट से आप जो है कि डिस्टेंस मेज़र करिए. तो आप क्या है कि ये आपके हर के साथ कांस्टेंट हो गया. ठीक है, ओके, समझ में आया ना. अब क्या है HPTLC में, ये दिस इज द इंस्ट्रूमेंट. आपने क्या किया, ये यहाँ आप देख रहे हो हैंडल लगा, इसको खोल के अंदर प्लेट डाल देते हैं. आप वीडियो देखिएगा, बहुत सारे पड़े हुए हैं, जब आप देखोगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि जब आप खोल के अंदर डालें, फिर आपने टाइम फिक्स कर लिया कितने देर तक रन करना है. रन करने के बाद ये आपको सारा इसके ऊपर सब चीज़ें आ जाएंगी कि क्या चीज़ें हैं. तो क्या है, दिस इज़ अ फ्लो चार्ट. कि क्या है, सबसे पहले आपको क्या चाहिए, स्टैंडर्ड सैम्पल एंड स्टैंडर्ड प्रिपरेशन, देन सेलेक्शन ऑफ क्रोमेटोग्राम लेयर, लेयर प्री वॉश्ड, पहले से आपने वॉश कर दिया फॉर मेकिंग इट इनर्ट एंड कि उसमें कोई कंटामिनेशन ना हो, देन एप्लीकेशन ऑफ सैम्पल एंड स्टैंडर्ड सैम्पल जो आपका अननोन है, स्टैंडर्ड जो नोन है कि सपोज आप अमीनो एसिड का आपको पता है कि ग्लाइसिन है आप उसको तो वो आपका स्टैंडर्ड हो गया. सैम्पल जो टेस्ट है, ठीक है,
उसके ये आप देखिए, दिस इज द शोइंग जो आपको मैं प्लेट प्रिपेयर लोड करने की का दिखा रही थी, ये दिस इज द सिरिंज होल्डर, इससे आपने लोड कर दिया, ये प्लेट प्रिपेयर करने का आपका बन हो गया। फिर उसके बाद जब आपका प्लेट प्रिपेयर हो गया, देन नेक्स्ट इज टू डेवलप द क्रोमेटोग्राम। उसको आपने यहाँ तो अलग से चैम्बर दिखाया है, उसके अंदर इस तरह के चैम्बर होते हैं, आपने सॉल्वेंट से भर के उसको रख दिया। फिर इसके अंदर ये देखिए प्लेट होल्ड करने के लिए आपने इसके अंदर वो डाल दिया। देन आफ्टर अ सुटेबल टाइम, जितने में आपका क्रोमेटोग्राफ डेवलप हो जाए, आफ्टर दैट आपको क्या करना है, डिटेक्शन करना है, डिटेक्शन ऑफ स्पॉट्स, स्कैनिंग एंड डॉक्यूमेंटेशन विच कैन बी डन बाई द स्कैनर एंड फोटो डॉक्यूमेंटेशन विद द डिजिटल कैमरा। ठीक है, अब यहाँ पे किस किस तरह के डिटेक्शन होते हैं आप ये देखिए, ये सारे एच पी टी एल सी है, इस तरह से दिस इज़ द टी एल सी के भी इस तरह के मॉडल के आपके आते हैं। ठीक है, अब इसमें जो डिटेक्टर है वो आपका जो मैंने बताया, एक साथ बहुत सारे सैम्पल भी आप कर सकते हैं, यू कैन सी द डिफरेंट सैम्पल्स। एंड इसमें जो आपका टी एल सी में आपको बता रहे थे, इसकी स्पॉट के बीच में डिस्टेंस ज़्यादा रखना, अदरवाइज जब स्पॉट रन करता है तो कई बार वो मिक्सिंग होने की पॉसिबिलिटी है होती है। इसमें आप देखिए ये एकदम सीधा रन होता है, उसमें देयर इज़ नो चांस ऑफ गेटिंग मिक्स द सैम्पल, मिक्सिंग ऑफ सैम्पल। ठीक है, तो एक साथ बहुत सारे सैम्पल यहाँ तो कम ही है, आई टोल्ड यू दैट 2021-22 तक एक साथ सैम्पल आप रन कर सकते हो। देन जो आप डिटेक्शन करोगे, आपका जो ग्लाफ की कितना रिटेंशन, कितना वॉल्यूम है, उसके अकॉर्डिंग आपका ये रिटेंशन टाइम और ये सब चीज़ें आती हैं। दिस इज शोइंग दैट मीन्स डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो है कि डिटेक्शन है कि, और ऑल दिस आर बेस्ड ऑन द सॉफ्टवेयर, आपको कुछ नहीं करना है। एच पी टी एल सी जो आजकल आते हैं, सिंपली आपको सिर्फ प्लेट बनानी है, रेडीमेड प्लेट आता है, प्लेट भी नहीं बनानी है, उसको लोड करना है मशीन से है, सिरिंज आपको दिखाया ही कि सिरिंज वहाँ पे जैसे जो सिंपल जो जैसे इस तरह के सिरिंज, उसके सिरिंज भी आते हैं, आपको सिंपल उसमें नोन क्वांटिटी लोड कर देनी है, फिर वो अपने आप उस पर स्पॉट बना देगा। आप उसको मशीन जैसे हैंडल करते हैं, हैंडल करके स्पॉट बना दिया, फिर आप इसके अंदर रन कर दीजिए, आफ्टर सर्टेन टाइम रन हो गया, उसके बाद आप इसका डिटेक्शन के लिए जो भी इसमें जिस इंस्ट्रूमेंट में जो भी मेथड है उसके अकॉर्डिंग आप इसका ग्राफ लेके क्या है स्टैंडर्ड और सारे एक साथ रन कर लिए, सब आपको एक साथ यहाँ पे मिल गया। ठीक है, तो डिटेक्शन एंड विजुअलाइजेशन इज पॉसिबल बाय द डिटेक्ट अंडर द यूवी लाइट, दिस इज़ द फर्स्ट चॉइस, देन नॉन डिस्ट्रक्टिव एंड स्पॉट्स ऑफ फ्लोरोसेंट कंपाउंड्स कैन बी सीन एट 254 नैनोमीटर और एट 366 नैनोमीटर, देन स्पॉट्स ऑफ नॉन फ्लोरोसेंट कंपाउंड्स कैन बी सीन फ्लोरोसेंट स्टेशनरी फेज यूजिंग द सिलिका जेल GF, देन नॉन यूवी एब्जॉर्बिंग कंपाउंड्स लाइक इथेमाब्यूटेनॉल एक्सेट्रा। फिर डिटेक्शन के लिए कई बार बायोकेमिकल एनालिसिस भी यूज़ करते हैं, जो आपको बताया कि स्टेनिंग KMnO4 और इन सब से भी या फिर निनहाइड्रिन वो भी यूज़ करते हैं। तो विद दिस क्या है, नेक्स्ट इज़ द एप्लीकेशन सेम, क्योंकि कंपाउंड वही, दिस आर द डिफरेंट टेक्निक्स, तो जैसे आपने TLC में देखा वो सारे यहाँ भी एप्लीकेशन होंगे कि हर तरह के एनालिसिस में दिस कैन बी यूज, कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, फूड इंडस्ट्री, प्योरिटी आपको फाइंड आउट करनी है, बायोमेडिकल एनालिसिस है, एनवायरमेंटल एनालिसिस है, कॉस्मेटिक्स में है, इन नेचुरल प्रोडक्ट्स, प्लांट इंग्रेडिएंट्स, देन फिंगर प्रिंटिंग, एनालिसिस ऑफ ड्रग्स इन ब्लड्स। तो मिस दिस HPTLC like TLC is again having a wide range of application in different field of science like pharmaceutical, food, clinical, industrial, environmental, then natural products, etc. ठीक है, तो ये आपका application हो गया। ठीक है, now with this कि थ्री
क्रोमेटोग्राफिक टेक्निक्स दैट इज HPLC, TLC, जेल फिल्ट्रेशन, ये तीन आपके कंप्लीट हो गए. इफ़ यू वांट टू आस्क एनी क्वेश्चन यू आर मोस्ट वेलकम. टुमारो आई विल कवर रेस्ट टू टेक्निक्स दैट इज GC and HPLC. तो कल शायद इससे जल्दी कम समय में कंप्लीट हो जाएगा. तो इफ़ यू वांट टू आस्क एनी क्वेश्चन यू आर मोस्ट वेलकम कि अगर कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हो. अदरवाइज ग्रुप में मैं हूँ, अगर कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप ग्रुप में भी पूछ सकते हो. देयर इज़ नो एनी प्रॉब्लम. और अगर कोई पूछना है तो आप यू कैन डिस्कस इवन नाउ. एंड इफ नो क्वेश्चन देन लेट अस स्टॉप द क्लास. एक्सक्यूज मी मैम. यस मैम, यू टोल्ड अबाउट V0, VC एंड VT. आई डिडंट गेट ऑल दोज टर्म्स मीन्स. ओ एक्चुअली दिस इज द जो आपको जो आपका जो कॉलम है ना. ओके उस मैंने okay, आपको दिखाया था कि ये जो है. लेट मी शेयर द थिंग्स. एक मिनट में